अब अपने रूम्स को, वॉशरूम्स को और फ्लोर्स को क्लीन रखना हो गया है बहुत ही आसान। एलिगेटर फोल्डेबल लॉन्ड्री बैग्स जो कि आते हैं ट्रिपल लेयर्ड पीवीसी कुशनिंग के साथ। ये वाटर अब्जॉर्बेंट हैं और बहुत लाइट वेटेड भी हैं। दे कम इन वेरियस कलर्स विद ओपन एंड क्लोज्ड टॉप। जब नहीं यूज कर रहे हैं तो आप इन्हें फोल्ड करके कहीं भी रख सकते हैं। एनी कॉर्नर ऑफ योर रूम दे जस्ट इजिली फिट इन। दे आर मल्टीपर्पज। आप इन्हें एज लॉन्ड्री बैग्स यूज कर सकते हैं या फिर अपने बच्चों के टॉयज को स्टोर करने के लिए यूज कर सकते हैं या फिर अपने ऑफिस में इस्तेमाल कर सकते हैं। Alligator products are all premium quality products and you can purchase them from anywhere, any leading store across the country. They are made in India. So log on Instagram Alligator products या फिर आप इन्हें परचेज कीजिए from Amazon.